एक सुबह जंगल के किनारे दो चिड़िया मिनकी और उसका नन्हा बच्चा टीको धूप सेंक रहे थे। तभी टीको की नजर दूर चमकती किसी चीज पर पड़ी। दोनों उड़कर पास गए तो देखा कि रेत में कई रंग बिरंगे कांच के टुकड़े पड़े थे जो मोतियों जैसे चमक रहे थे। मिनकी ने कहा, ये तो हमारे घोंसले को खूब सुंदर बना देंगे। टीकू खुशी खुशी उन्हें अपनी छोटी चोंच से उठाकर खिसकाने लगा। दोनों ने मिलकर सारे चमकीले टुकड़े सावधानी से पेड़ के पास लाकर जमा कर लिए। फिर माँ बेटे ने मिलकर कांच के उन टुकड़ों से एक नया घोंसला सजाना शुरू किया। दीवारों में रंग भर दिए, छत पर चमकदार परत बिछा दी। जल्द ही एक सुंदर चमकता हुआ छोटा सा घर बन गया। शाम होते होते दोनों अपने नए घर में बैठे थे। मिनकी ने कांच से बनी छोटी सीट निकाली, टीकू उसके पास बैठ गया और दोनों खुशी से अपने चमकते आशियाने को निहारने लगे।